हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि इम्यूनिटी बूस्टर चाय कैसे बनाते हैं। ये नेचुरल चीज़ों से बनती है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्या चीज़ें इस्तेमाल होती हैं। इस चाय को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे 8-10 तुलसी के पत्ते, 8-10 अश्वगंधा के पत्ते, 2 तेज़पत्ता, 4 इलायची, 4 काली मिर्च, 4 लौंग। अगर आपके पास अश्वगंधा नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और साथ ही में इसका स्वाद बढ़ाने के लिए हम लेंगे काला नमक और सेंधा नमक। हमने गैस पर पानी रखा है गर्म करने के लिए। इसमें हम आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सेंधा नमक डाल देंगे। साथ ही में हम इसमें अश्वगंधा, तुलसी और तेज़पत्ता के पत्ते तोड़कर डाल देंगे। हम इलायची को कूट कर चाय में डाल देंगे और काली मिर्च और लौंग को भी कूट कर हम चाय में डाल देंगे। अब इस पर ढक्कन रखकर हम इसको उबलने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये उबलने लग चुका है। हमारी चाय बिल्कुल तैयार है। अब इसको थोड़ा ठंडा होने के बाद हम इसको एक गिलास में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये लीजिए फ्रेंड्स, आपकी चाय बिल्कुल तैयार है। एक बार इसको ट्राई ज़रूर करना, ये आपकी इम्यूनिटी बूस्ट कर देगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग, सब्सक्राइब माई चैनल।